बदलते मौसम के साथ ही सर्दी, खांसी, जुकाम, गले की खराश, बुखार जैसी समस्याएं भी बढ़ जाती हैं। इन बीमारियों के लिए हम आमतौर पर हैवी मेडिसिन या एंटीबायोटिक्स लेते हैं, लेकिन कभी कभार शरीर पर इसका बड़ा साइड इफेक्ट होता है। साथ ही शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी इम्यूनिटी भी कमजोर हो जाती है। लेकिन अगर हम सर्दी, जुकाम और गले की आम बीमारियों के लिए हैवी मेडिसिन या एंटीबायोटिक्स की बजाय आयुर्वेदिक सिरप लें तो ये काफी फायदेमंद होता है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये सिरप घर में भी बनाए जा सकते हैं। तो आइए जानते हैं घर पर आयुर्वेदिक सिरप बनाने के तरीके और इसके फायदों के बारे में। 10-12 तुलसी के पत्ते, चुटकी भर सेंधा नमक, सोंठ और दालचीनी पाउडर, 3-4 लौंग, 2-3 काली मिर्च और 2 चम्मच शहद लें। शहद छोड़कर बाकी चीजों को पीसकर 1 गिलास पानी में उबालें। पानी आधा रह जाए तो उसमें 2 चम्मच शहद मिला दें। इसके बाद इस आयुर्वेदिक सिरप को एक कांच की साफ शीशी में भरकर रख लें। सर्दी, खांसी और गले की खराश होने पर इसका इस्तेमाल करें। सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार, एलर्जी या गले की खराश होने पर दिन में 3 बार ये कफ सिरप 2-2 चम्मच लिया जा सकता है। इस सिरप के लेने के दौरान ठंडी और खट्टी चीजें नहीं खाएं। अब जानते हैं इसके फायदों के बारे में। नंबर 1, इस सिरप में मौजूद इंग्रेडिएंट्स शरीर की नेचुरल इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं, जिससे सर्दी, जुकाम में काफी फायदा होता है। नंबर 2, तुलसी, शहद, दालचीनी और काली मिर्च जैसे इंग्रेडिएंट्स कफ को ढीला करके खांसी की समस्या से राहत दिलाते हैं। नंबर 3, ये सिर्फ सर्दी की वजह से होने वाले बुखार की समस्या में भी फायदा करता है। इसके सेवन से जोड़ों के दर्द से भी राहत मिलती है। नंबर 4, इस सिरप से गले की खराश, गले में दर्द और इरिटेशन जैसी समस्या से भी छुटकारा मिलता है। और नंबर 5, एलर्जी के कारण नाक बहना, छींक आना, कमजोरी महसूस होना, बदन कांपना जैसी समस्याओं से भी सिरप काफी फायदेमंद होता है। इंडिया न्यूज़ वायरल की रिपोर्ट।